નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં કાવ્ય વીસ આ કાવ્યનું નામ છે ધરતી કિશાન આ કાવ્યના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને

जवाब कवि की दृष्टि में सर्वाधिक महान मनुष्य है आप क्या-क्या कर सकते हैं? जवाब एक विद्यार्थी होने के नाते में अच्छे से अच्छा इंसान बनकर वे सारे काम कर सकता हूँ जो मेरे कार्य क्षेत्र में आते हैं त्रीजो प्रश्न अन्य जीवों से मनुष्य महान कैसे है जवाब अन्य जीवों से मनुष्य महान है अन्य जीव अब भी बहुत पिछड़े हैं। जबकि मनुष्य ने जल थल और नब पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया है त्यार चौथो प्रश्न धरती साधी किसे कहा गया है जवाब धरती साधीर मनुष्य को कहा गया है पांचवा प्रश्न धरती की शान कविता के रचयिता कौन है जवाब धरती की शान कविता के रचयिता पंडित भरत व्यास है त्यार पे प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सविस्तार लिखिए पहलो प्रश्न कविता में कवि ने किन प्राकृतिक दृश्यों का चित्रण किया है कैसे जवाब कवि ने कविता में पहाड़ नदिया धरती आकाश हवा जैसे प्राकृतिक दृश्यों का चित्रण किया है कवि ने मनुष्य को असीम शक्तियों से संपन्न बताया है वह कहता है कि मनुष्य चाहे तो पर्वतों को फोड़ सकता है वह चाहे तो नदियों के प्रवाह को मोड़ सकता है वह अगर ठान ले तो धरती और आकाश को छोड़ भी सकता है मनुष्य पवन सा गतिमान है इसीलिए वह आकाश में ऊंची से ऊंची उड़ान भरने में समर्थ है प्रस्तुत कविता में मनुष्य के प्रति किस भाव की अभिव्यक्ति हुई है और उससे हमें क्या प्रेरणा मिलती धरती की शान कविता में मनुष्य को सर्वशक्तिमान बताया गया है उसकी आत्मा परमात्मा का रूप है इस दृष्टि से मनुष्य अचर अमर प्राणी है इससे हमें यह प्रेरणा मिलती है कि मनुष्य होने का कारण हमें अपने लक्ष्य ऊंचे रखने चाहिए हमें किसी काम को पहचान कर कठिन से कठिन कार्य करने में पीछे नहीं हटना चाहिए हमें निराशा का शिकार होकर अपने आप को कभी असक्त नहीं अनुभव करना चाहिए त्रीजो प्रश्न धरती की शान से कवि का क्या तात्पर्य है भाव स्पष्ट कीजिए धरती की शान से कवि का तात्पर्य मनुष्य की गौरवपूर्ण उपलब्धिया है मनुष्य ने अपने बुद्धि बल से ऐसे अनेक कार्य कर दिखाए हैं, जो कभी असंभव माने जाते थे मनुष्य ने सभ्यता और संस्कृति के ऊंचे आदर्श कायम किए हैं। उसने धरती पर उसने धरती पर के सभी प्राणियों में अपने को सर्वश्रेष्ठ साबित कर दिया है इसीलिए कवि मनुष्य को धरती की शान मानता है चौथो प्रश्न मनुष्य के लिए कोई भी कार्य असंभव नहीं है काव्य के आधार पर अपने विचार प्रकट कीजिए मनुष्य अत्यंत समर्थ प्राणी है वह चाहे तो पहाड़ों को फोड़ सकता है वह चाहे तो नदियों के प्रवाह की दिशा बदल सकता है वह मिट्टी से अमृत निचोड़ सकता है वह चाहे तो काल को भी रोक सकता है इस प्रकार मनुष्य हर असंभव कार्य को संभव बना सकता है त्यार पांचमो प्रश्न धरती की शान कविता का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए धरती की शान कविता में कवि ने मनुष्य को धरती का सर्वशक्तिमान प्राणी बताया है कवि के अनुसार मनुष्य में अनेक प्रकार की शक्तियाँ छिपी हुई है मनुष्य अपने इन शक्तियों को नहीं पहचानता इसीलिए वह असहाय बन जाता है सच यह है कि मनुष्य महाकाल बन सकता है उसकी आवाज युग बदल सकती है वह चाहे तो ऊंचाई से ऊंची उड़ान भर सकता है इस प्रकार कविता का केंद्रीय भाव मनुष्य को अपनी शक्तियों को पहचानने के लिए प्रेरित करता है ત્યાર પછી प्रश्न नंबर 3 निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए पहले काव्य पंक्ति है गुरु सा मतिमान पवन सा तू गतिमान तेरी नभ से भी ऊंची उड़ान हेरे तो आकाव्यनो भाव स्पष्ट करिए मनुष्य के पास बुद्धि की कमी नहीं है उसके पास बृहस्पति जैसी प्रतिभा है वह वायु जैसी गति रखता है, वह चाहे तो आकाश से भी ऊंचा उठ सकता है। कवि कहना चाहता है कि यदि मनुष्य अपने अंदर छिपी शक्तियों को जागृत कर ले तो उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है त्यारीजी काव्य पंक्ति भाव जो प्रत्येक भारतवासी महान है उसमें अनंत शक्तियां छिपी हुई है वह अपने आप में तूफान जैसी शक्तियां रखता है वह चाहे तो उसकी उपलब्धियाँ धरती का गौरव बन सकती है प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए भूचाल तो तेना समान शब्द भूकंप हिमगिरी हिमालय वाणी वचन तूफान कहर अमृत सुधा धीर युक्त હિંમત વીરતા નિમ્નલિખિત શબ્દો અમૃત તો તેનો વિરોધી શબ્દ તેનો વિરોધી શબ્દ પુણ્ય અને જીવન તો મૃત્યુ ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ સહી વિકલ્પ ચુન કરે પેલું છે તું જો ચાહે પર્વત પહાડો કો ફોડ દે

તું જો અગર હિંમત સે કામ લે ગુરુ સામતીમાન પવન સાતું ગતિમાન તેરી ને રે વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ નવ વિષય છે હિન્દી તેમાં કાવ્ય વીસ તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ એકવીસની અંદર ત્યાં સુધી આવજો